بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لشيخنا ولوالدينا وللسامعين ولجميع المسلمين قال الإمام المنذري رحمه الله تعالى باب الترغيب في إكرام العلماء وإجلالهم وتوقيرهم والترهيب من إضاعتهم وعدم المبالاة بهم عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد يعني في القبر ثم يقول أيهم أكثر أخذا للقرآن فإذا أشير إلى أحدهما قدمه في اللحد رواه البخاري وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه ولا الجافي عنه وإكرام ذي السلطان المقسط رواه أبو داود وعن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال البركة مع أكابركم رواه الطبراني في الأوسط والحاكم وقال صحيح على شرط مسلم بسم الله الرحمن الرحيم یہ نیا باب شروع ہو رہا ہے آج الترغیب و ترہیب کا نیا باب یہاں مصنف نے دو باب ملے جلے نقل کیے ہیں ایک باب تو یہ ہے مجالسۃ العلماء الترغیب فی مجالسۃ العلماء علماء کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کی فضیلت کا بیان کہ انسان وقت نکالے علماء کے ساتھ بیٹھے علماء کے ساتھ ٹائم لگائے ان کی مجلسوں سے کچھ استفادہ حاصل کرے ایک باب تو ہے لیکن امام مزدری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس باب میں ہم نے جو جن شرطوں کے جس معیار کی حدیث نقل کرنے کا وعدہ کیا ہے یعنی حدیث صحیح ہو یا حسن ہو یا ایسی حدیث ہو جس کے ضعیف ہونے پر تمام علماء کا اتفاق نہ ہو کسی محدث نے کسی راوی کے بنا پر کہا کہ ضعیف ہے کسی نے کہا کہ وہ حسن جس کو کہتے ہیں مختلف فی یہ تین درجے ہیں گے تین درجے کی احادیث اس میں نقل کریں گے لیکن اس باب میں کون سا باب کہ علماء کے ساتھ بیٹھنے ان کی صحبت اور ان کی مجلسوں میں شریک ہونے کا تو امام منذری کہتے ہیں کہ ہم نے اس حدیث میں جن احادیث نقل کرنے کے لیے جو شرائط مقرر کی ہیں ان شرائط پر اس مسئلے میں کوئی حدیث نہیں ملی یہ کہتے ہیں لیکن دوسری احادیث قرآنی آیات ہیں جس میں یہ وعدہ کیا گیا ہے کہ علماء کے پاس اہل علم کے بعد اٹھنا بیٹھنا بہت ہی خیر و برکت کی چیزیں ہیں جن میں دیکھیں سب سے پہلی چیز رب العالمین نے قرآن پاک میں فرمایا آج جمعہ کا دن تھا بہت سارے لوگوں نے سورہ کہف پڑھی ہوگی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه
बहुत सारे अहले इल्म का कहना है ये गुरबाए सहाबा और खुसूसन फुकरा जो अस्हाब सुफ़ा थे, जो हर वक्त दीन सीखने के लिए आपकी मजलिस में मौजूद रहते थे, उनसे मुराद है जो हर वक्त अल्लाह को याद करते रहते हैं। अल्लाह ने अपने नबी को हुक्म दिया आप इनके साथ ज़रूर बैठा करें, इनके पास बैठें। वस्बिर नफ्सका, आप अपने आप को इनसे जोड़ रखें। जिस आयत के रोशनी में बहुत सारे अहले इल्म ने उलमा फुकहा सुलहा की मजलिस में बैठने की फजीलत पर इस्तदलाल किया है। नंबर दो, बड़ी मशहूर हदीस इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल इल्म में नकल किया है, किताबुल इल्म में, जिसमें आपने फरमाया मसलु जलीसि सालिह व जलीसि सु कहामिरिल मिस्क व नाफिखिल कीर। इमाम बुखारी ने इसको किताबुल इल्म में नकल किया। इस हदीस से भी खुसूसन इमाम नववी और दीगर अहले इल्म ने इस्तदलाल किया है, जिसमें नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं मसलु जलीसि सालिह व जलीसि सु कहामिलिल मिस्क व नाफिखिल कीर। दीनदार परहेजगार सालेहीन की मजलिस हमनशीनी और दूसरे बुरे लोगों की दोस्ती और हमनशीनी, जलीस, जलीस कहते हैं हमनशीन, जलीस हमनशीन साथ बैठने वाला, अच्छे बैठने वाली की मिसाल कहा मिलिल मिस्क, इत्र वाले की है, जिसके पास क्या है इत्र है। अब आजकल तो इतनी परफ्यूम का जमाना आ गया, परफ्यूम है खुशबू वाला, क्या कहते हैं ओद ओद, हाँ इत्र है। वजलीस व नाफिखिल कीर, और लोहार जो भट्टी जला कर जला करके हर वक्त लोहा गर्म करता रहता है, और लोहा जब गर्म हो जाता है सुर्ख होता है तो उसकी उसको पीटता है। आने फरमाया ये दोस्ती अच्छे और बुरे लोगों के साथ। फिर आपने वजाहत की फहामिलुल मिस्क, जो इंसान किसी अत्तार से इत्र बेचने वाले खुशबू बेचने वाले से दोस्ती करता है तो उसकी तीन शक्लें होती हैं, इम्मा अयहुदिया का, इत्र बेचने बेचने वाला इत्र का कारोबार जो दुकान खोल के बैठा हुआ है, अगर उसका दो ही दोस्त मिलने के लिए उसके पास आता है तो एक शीशी दे देगा उसको, एक बोतल, भाई ये ले जाए इधर आप इसको इस्तेमाल कीजिएगा, इत्र घर आ गया, मौका मिल गया, हो सकता है हफ्ते छः महीने आप फायदा उठाते रहें। नंबर दो, वो इत्र बेचने वाला दुकान पर बैठा हुआ है, कारोबारी है, वो पूरी शीशी तो नहीं देता लेकिन क्या करेगा, पुराने ज़माने में रुई आती थी उसमें इत्र लगा करके लोग कान में रख देते थे, या कहे जरा भाई हाथ लंबा करें हमने ये दिया है इसका मल लें। बहरहाल इत्र पाया खुशबू पाया वो। तीसरी शक्ल ये है कि हो सकता है बखील हो थोड़ा सा, न उसने शीशी दिया और न उसने हाथ में लगाया, आन फरमाया कि जब तक उसके पास रहोगे वहां खुशबू ही खुशबू आएगी, बदबू नहीं आ सकती, बल्कि वहां से उठ करके चले जाएंगे तो उस खुशबू की इत्र की दुकान पर जो है वो उसकी खुशबू बगैर लगाए बगैर लिए आपके बनर और कपड़े में ऑटोमेटिक सरायत कर जाती। क्यों?
आप एक खुशबू की जगह पर हैं। और ऐसे होता है, शेख सादी शिरादी रहमतुल्लाह अलैह एक बड़ा अजीब सा वाक्या नकल करते हैं, या शायराना तखय्युल आप कहें। कहते हैं, एक मर्तबा मैं कहीं सफ़र में जा रहा था, एक रात हो गई कहें ठहरने की नौबत आई, तो एक साहब मिले, भाई कौन, मैं मुसाफिर हूँ, फला जगह जाना था, रात हो गई ठहर गए हैं। तो भाई कोई बात नहीं, आप हमारे मेहमान हैं, मस्जिद में ना सोएं, चले हमारे घर में। कहा घर में गए, खाए पिए, कहा जब हमाम में गए तो देखा वहाँ खुशबू आ रही थी, एक चारों तरफ निगाह डाला, कहीं कोई बोतल रखी हुई है या तो और कुछ, क्या कौन फ्रिज, एयर फ्रिज, हाँ कुछ हो गई, ये कुछ नहीं। तो देखा कि ताक पर एक मिट्टी रखी है, खुशबू कहाँ से आ रही थी, उस ताक पर रखी हुई मिट्टी से आ रही थी। मैं बाहर निकला, उस्ताद से पूछा कि यहाँ की मिट्टी खुशबूदार होती है क्या। कहते नहीं, मिट्टी तो खुशबूदार नहीं। कहा आप क्या, आप हम माँ में ताक पर खुश मिट्टी, उसमें खुशबू आ रही है। कहा असल में एक चमेली, समझते ना, चमेली का दरख्त था, उसके नीचे की मिट्टी मैं लेके आया, देखा मिट्टी में खुशबू सरायत करेगी, किसकी खुशबू, चमेली की, फूलों की खुशबू उसकी मिट्टी नीचे, मिट्टी में मिट्टी उठाया तो मैंने पहुंचा तो ऊपर से खुशबू और नीचे से भी खुशबू, दाएं बाएं चारों तरफ से खुशबू। तो मैं मिट्टी उठा के लाया, क्योंकि मिट्टी थी हम्माम में, मैंने रख दिया, कहा उसकी खुशबू है। तो शेख सादी कहते कि हमने फिर उसको नकल किया पूरे फारसी में, आप लोग तो फारसी नहीं समझते होंगे, रसीद दस दस्त भाई मूबे मदस्तम बगुफ्ता मन गिले मुश्के या अबीरी बगुफ्ता मन गिले ना चीद बोधम वला कि मुद्दत बाहुल नशिस्तम। वो पूरी फारसी में अशार है। तो अपने तखय्युलाना अंदाज में कहते हैं कि मिट्टी दोस्त के यहाँ मिट्टी मिली, तो मिट्टी को सूखने के बाद मैंने कहा बता तू ऊद है मुश्क अंबर है कहाँ है, तो इतनी बेहतरीन खुशबू। तो मिट्टी ने जवाब दिया पागल हो गए हो ना, मैं मिट्टी हूँ, सिर्फ मिट्टी हूँ, लेकिन बागुल नशिस्तम मुझे चमेली के दरख्त के नीचे उसके फूलों के साथ जिंदगी गुजारने का मौका मिला है। तो कहते हैं ये है, एक अच्छे इंसान के साथ आप बैठेंगे, इल्म वाले के पास बैठेंगे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी की किताबुल इल्म में इस हदीस को नकल करके ये साबित कर दिया कि उलमा की मजालिस में बैठना, उनके सोहबत में इख्तियार करना रहना, ये बताते खुद एक बहुत बड़ा नेक अमल है। वहाँ जाने के बाद आदमी कम से कम कुछ नहीं तो वहाँ बैठा रहेगा, बैठेगा, कुछ सुनेगा, सीखेगा, या कम से कम जब तक वहाँ रहेगा गुनाहों से अपने आप को बचाएगा। और इसके बरखिलाफ बुरे लोगों की सोहबत जो है, बुरे लोगों की सोहबत, उसकी मिसाल लोहार की है, जो लोहार आग जला करके लोहा गर्म करता है। अब अगर कोई उस लोहार से दोस्ती करता है, लोहार के यहाँ गए तो उसकी भी तीन शक्लें हैं, कोई दोस्त लोहार का दोस्त लोहार के यहाँ आता है तो उसकी भी तीन शक्लें हैं। नंबर एक, आने फरमाया चूंकि आग वाले से मोहब्बत किया, करीब बैठेगा तो चिंगारी उड़ेगी, और चिंगारी जो है उसके बदन को या कम से कम कपड़े को जला करके बराबर कर देगी, नुकसान हुआ। उसका कपड़ा या बदन क्यों जला, उसने दोस्ती आग वाले से की है, आपने साथ रमाया। अगर बड़े होशियार आप बने, एक मर्तबा तो जल गए, अब दोबारा आते हैं तो दूर बैठते हैं, ज़रा स्टूल लेकर के
तो अल्लाह रसूल ने इरशाद फरमाया, दूर तो बैठे लेकिन है तो लोहार ही, आग वाला, चिंगारी से बच जाएंगे, आग तो नहीं जलाएगी, जलेंगे तो नहीं, लेकिन उस बदबूदार धुएं से आप भी बदन कपड़े सब मुतासिर हो जाएंगे। बदबूदार धुआं से तकलीफ तो होगी। अगर आप और होशियारी करें, जरा दूर बैठें ताकि यहां धुआं भी ना आए, तो नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह के बंदे, दूर भी बैठोगे तो धुआं और लोहे की बदबू दूर तक जाती है। उसकी उसका ये तजर्बा कर लें, हमारे भाई बैठे हैं, इनकी गाड़ी खराब हो जाए, चले गए गैरेज में ले करके, यहाँ सब बदबू ही बदबू, किसकी बदबू, आयल की, इसकी उसकी। तो आप दूर बैठेंगे, सिर्फ आने जाने की वजह से वहां से निकलेंगे तो बहरहाल कपड़े में बदबू आ ही जाती है। और ये मिसाल है बुरे दोस्त की। इसलिए दोस्तों, अहादीथ सहीहा, आयात कुरानिया में मजालिस से उलमा के साथ उठना बैठना, इससे अल्लाह ताला ने बहुत इसमें बड़ी खैर रखी है। और कितनी खैर है उसको बयान नहीं किया जा सकता। इसलिए हमेशा उलमा से जुड़े रहें। बाद सहाबे किराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन अपनी औलाद को, दुआ करो हमको भी नसीब हो, या तो बिल्कुल इसके उल्टा होता है, उलमा की मजलिसों में शरीक होने के बारे में कहते हैं, या बनी या मेरे प्यारे बच्चों, जालिसुल उलमा वसाइलुल फुकहा वखालितुल हुकमा। अल्लाहु अकबर। ये वो लोग थे जो अपनी औलाद की तालीम और तरबियत की फिक्र करते। हम तो बंद कमरे लेटे लेटे सोते रहेंगे, सबसे अच्छा इंग्लिश मीडियम में स्कूल कौन है, गर्चे वहाँ बच्चा काफिर ही हो जाए लेकिन पढ़ाएंगे वहीं, हम तो ये सोचते हैं। दीन तो फ्री कुछ भी, इसीलिए बच्चे आवारा हो जाते हैं, लड़कियां आवारा हो रही हैं, क्यों, दीन है ही नहीं उनके पास। ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी माँ बाप की है, और क़यामत के दिन अल्लाह ताला पूछेगा, अब आबा हो जाओ, ऐसे स्कूलों में क्यों बच्चों को भेजे जहां बच्चे बेदीन हो जाएं, बेहया हो जाएं, बेशरम हो जाएं, दीन के दुश्मन हो जाएं, रोजे नमाज से महरूम हो जाएं, क्यों ना दाखिल किया तूने वहां। जालिस या बनी या मेरे दुलारे बेटो, जालिसुल उलमा, हमेशा उलमा के पास बैठना, बैठना उलमा की नहमनशीनी को नजरअंदाज, उनके पास उनकी मजलिसों में शरीक होना। नंबर दो, साइलिल फुकहा, और हमेशा मसले मसाइल के खातिर उलमा से फुकहा से जुड़े रहना, उनसे पूछते रहना, हमेशा उनसे उनके पास बैठना, उलमा की मजलिसों में शरीक होना, और फिर अहले इल्म से हमेशा मसाइल पूछते रहना। बस इससे मसला नहीं कर लेना, पता चला कि मिर्ज़ाइयों का फतवा था जो वगैरह है, कहीं शियों का फिर का मसला था मन पसंद, हाँ नेट पर आया हुआ है, और नेट पर तो वो चीजें हैं जिसको देख कर आदमी बेहया शर्म से पानी पानी हो जाए, वो भी कोई दीन सीखने की जगह है यारो, दीन उलमा के पास, यहाँ टाइम तो नहीं है, और 5 घंटे उस पर ढूंढते रहे, हमने रिसर्च कर लिया, पता नहीं तू कौन सा रिसर्च कर लिया, बटन दबाने से रिसर्च कर लेता तो जिब्राइल को भेज करके अल्लाह नबी को तालीम ना देता, रिसर्च कर लिया, रिसर्च करते और कुछ दिन के बाद धमाका होता तब पता चला क्या रिसर्च कर रहा था, बच्ची क्या रिसर्च कर रही थी, शहजादे क्या रिसर्च कर रहे थे, अब पता चला रिसर्च की कोई जगह है यारो। अगर बगैर उस्ताद के इल्म आता तो अल्लामहू शदीदुल कुवा,
हमने नबी का भी उस्ताद मुकर्रर किया जिब्राइल अमीन को, लेकिन मिस्टर ब्रदर सिस्टर ये तीनों क्या कहते हैं, हम रिसर्च कहते हैं किसके जरिए, नेट के जरिए। इसलिए कोई कादियानी बनता है, कोई मिर्ज़ाई बनता है, कोई कुछ मुनकरीन हदीस बनता है, है? अल्लाह, कोई इंजीनियर के पीछे, कोई डॉक्टर के पीछे, सब कुछ है, लेकिन उलमा की नहीं, नहीं उलमा के मजलिस में जाने से बच्चा बेकाम हो जाता है, दीन बहुत मुश्किल हो जाता है, फिर आके घर में टोकता है, माँ ये गलत है, बाप ये गलत है, बहन को रोकता है। इसलिए ऐसे लोगों के पास जाओ क्यों, जो घर में आकर के जिससे हंगामा हो। इस्लाह का नाम बिगाड़, अमर बिल मारूफ का नाम फसाद करार दिया जाता है। तो जरा सोचो कितनी प्यारी बात, सहाबा अपनी औलाद कितनी फिक्र करते हैं। जा वसाइलुल उलमा, प्यारे बेटो हमेशा उलमा से दीन सीखते रहना, उनसे मसले मसाइल पूछते रहना। तीसरी चीज वखालितुल हुकमा, हमेशा अकलमंदों के पास बैठना, आवारा और बेकूदा किस्म के लोगों के साथ नहीं बैठना। दुआ करो आज वालिदैन को ये तौफीक मिले कि अपनी औलाद को ये सिखाएं बताएं। इस तरह से बहुत सारे हदीस, हजरत लुकमान हकीम के बारे में आता है, अपने बेटे को बुलाया और लुकमान हकीम की नसीहतें जरा देखें, कितनी नसीहतें तो कुरान में है, और किस कदर औलाद को बेहतरीन नसीहत कर रहे थे। अल्लाह ने उनकी नसीहतों का, बहुत सारी नसीहतों का तذکرہ कुरान में किया है, और कितनी ऐसे हैं जो कुरान में नहीं तारीख के अंदर हैं। अपने बेटे को या बने बुरैया नमाज पढ़ना ये करना ये तो कुरान में है, और आसान में क्या है, या बुनैया जालिसिल उलमा, मेरे प्यारे बेटे खबरदार कभी नज़रअंदाज ना करना, हमेशा उलमा से सवाल करते रहना, उलमा से पूछते रहना, उलमा की मजलिस में शरीक होते रहना। बेटे खबरदार, क्यों, ये उलमा जो हैं ये भी तुम्हारे ही जैसे बचपने में किसी ने बकरी चराया, किसी ने भैंस और गाय चराया, किसी ने तिजारत तो बिजनेस किया, ये तुम्हारे ही जैसे वो भी थे, लेकिन जब उन्होंने इल्म हासिल किया तो उलमा को अल्लाह ताला ने स्टेज और कुर्सी पर बैठाया। बेटे इनसे तुम जुड़ रहोगे, इनसे मसले मसाइल पूछोगे तो अल्लाह तुमको भी यही इज्जत नसीब करेगा। दुआ करो आज ये चीज़ें हो जाएं। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी प्यारी बात कही, इससे पहले मैंने बताया था, नबी अलैहिस्सलाम साहब ने इरशाद फरमाया, बहुत सारी दोस्तों से आपने इरशाद फरमाया कि बहुत सारी रवायात में से अद्दुनिया कुल्लुहा मलऊना, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते अल मजालिसु कुल्लुहा ज़ुल्मा, दुनिया में जितनी भी महफिलें होती हैं हर एक में गुमराही की बात, दुनिया की बातें, कारोबार की बातें, गीबत चुंगली होती हैं, सब तारीकी। अल मजालिसु कुल्लुहा ज़ुल्मा, जितनी मजलिसें होती हैं दुनिया में सब दीन से अंधा रखने के लिए होती हैं, इल्ला मजालिसुल उलमा, सिर्फ उलमा की मजलिसें ऐसी होती हैं कि उलमा की मजलिसों में नूरे इल्म नूरे नूर तकसीम होता है। तो अगर तारीकी से अंधेरे से बचना है तो नूर तुमको कहाँ मिलेगा, उलमा की मजलिसों में। और हदीस बड़ी मशहूर तिर्मिज़ी इब्न माजा और इसी तरह से दोस्तों मुस्तद अहमद बिन हम्बल शोबुल इबान लिल्बैहकी जो बारह सुना होगा कि अल्लाह रसूल ने इरशाद फरमाया अद्दुनिया कुल्लुहा मलऊना, दुनिया की सारी चीज़ें तुमको अल्लाह से दूर करने वाली हैं, दीन से दूर। अद्दुनिया कुल्लुहा मलऊना, दुनिया की हर चीज तुमको दीन से दूर करने वाली है, अल्लाह से तोड़ने वाली है। सिर्फ चार चीज़ें हैं जो इंसान को अल्लाह ताला से जोड़ती हैं। नंबर एक आलिमुन, आलिम के पास बैठेंगे तो
उलेमाए रब्बानी जो है हमेशा आपको दीन से जोड़ने की कोशिश करेंगे, अल्लाह ताला से जोड़ेंगे, अल्लाह ताला की इबादत इताअत से जोड़ेंगे। नंबर दो, औ मुतअल्लिमुन, मुतअल्लिम, मुतअल्लिम यानी दीन सीखने वाला, तालिब इल्म, अल्लाह अकबर। नंबर चार, औ ज़िक्रुल्लाह, जिक्र इलाही अल्लाह ताला से तुमको जोड़ता है। नंबर चार, वमा वाला, हर वो चीज जो अल्लाह ताला को महबूब पसंदीदा हो, रोजे, नमाज, हज, ज़कात, सदकात, खैरात। आने फरमाया अद्दुनिया कुल्लुहा मलऊना, दुनिया की सारी चीजें इंसान को अल्लाह ताला से, दीन से दूर करने वाली, ये सिर्फ चार चीजें हैं, जिनमें सबसे पहली चीज अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, आलिमुल उलमा। दोस्तों, तो गरचे इमाम मुंजी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं इस सिलसिले में कोई हम हदीस हमारे शर्त पर नहीं थी, लेकिन इसके अलावा बहुत सारे नुसूस, आसार, रवायात मौजूद हैं। अल्लाह ताला से दुआ करो हमको उलमा की मजलिसों में शरीक होने और उनकी मजलिसों, उनके उलूम से इस्तेफादा करने की तौफीक नसीब फरमाए। जब हमारे नबी को हुक्म हो रहा है वस्बिर नफ्सक मअल्लज़ीना यद्उन रब्बहुम बिलगदाति वलअशी युरीदूना वजह वला तअद्वैनाक अनहुम तुरीदु दीनतल हयातिद दुनिया वला तुतिअ मन अगफलना कल्बहु अन ज़िक्रिना। नबी खबरदार, ऐसे लोगों की बात न माने, ऐसे लोगों के साथ उठना बैठना छोड़े जिसके दिल को अल्लाह ने अपनी याद से गाफिल कर दिया है। और जो इंसान अल्लाह ताला के दिल से गाफिल हुआ, अल्लाह ताला के जिक्र से गाफिल हुआ, वकान अमरहु फुरोता, अल्लाह से जो दूर होता उसका हर काम बेढंगा होता है, कोई काम उसका सलीके का नहीं होता। अल्लाह ताला से दुआ करो तो अल्लाह ताला की, अल्लाह ताला हम सबको उलमा से जुड़ने, दीनदारों से जुड़ने, मसाजिद से जुड़ने, दुरूस और इज्तिमाआत से जुड़ने की तौफीक नसीब फरमाए। और अगर जुड़ करके रहेंगे तो अल्लाह ताला के फजल करम का अंदाज होगा। देखते ही है अगला बाब है, वो भी इससे मिलता जुलता, जिसमें कई हदीसें नकल की गई हैं और कई चीज़ें उसमें हैं। नंबर एक, अतरगीब फी इकरामिल उलमा, उलमा की इज्जत और एहतराम, उनसे उल्फत मोहब्बत करने का बयान, इकरामुल उलमा, उलमा का इकराम करना, उनकी इज्जत करना, ये भी दीन का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। क्यों? उलमाए रब्बानी हकीकत में अल उलमा वरसतुल अंबिया, इसीलिए अहले इल्म कहते थे कि उलमाए रब्बानी की गीमत करना, चुंगली करना, उनकी शिकायतें लोगों से बयान करना, ढूंढ ढूंढ करके उनके अयूब को निकालना, ऐसी चीज है, ये बिल्कुल एक जहर है जो इंसान खेरा को बर्बाद कर देता है। कहते हैं लहूमुल उलमाए मसमूमुन, अरे बड़ी जहरीली चीज है, जहर वाली चीज है, जिसे जहर इंसान को तबाह बर्बाद कर देता है। ऐसे उलमा की तौहीद, उनकी गीबत, उनकी चुगली, उनके अयूब को जाहिर करना, उनके चिगुलखोरी करना, ये भी वैसे ही नहायत खतरनाक एक किस्म का जहर है। नंबर दो, व इजलालहिम व तौकीरहिम, उनकी इज्जत, उनका एहतराम करना, व तरहीब मिन इदाअतहिम, उलमा को ऐसे जाए कर देना, जाए कर दे, क्या मतलब है उलमा को जाए कर देना, यानी उलमा से इस्तेफादा ना करना, ये क्या है, जाए कर देना है। इसीलिए अल्लाह के सुन हजतुल वेदा के मौके पर भी इरशाद फरमाया था, ऊंटनी पर आप सवार थे मीना के मैदान में, जब सारे लाखों की तादाद में हज करने के लिए आए थे,
जो आपने हज्जतुल विदा के मौके पर बहुत सारे खुतबात आपने दिए थे, बहुत सारी नसीहतें की थी, उसमें एक ही भी था, खुदिल इल्म कबल अन युक्बदा, खुदिल इल्म कबल अन युक्बदा या कबल अन युरफा। ऐ लोगो, ये पैगाम भी ले करके जाओ, सुन करके जाओ, और जहाँ से जाने के बाद जो लोग नहीं आए हैं अपने अपने वतन में, पहुँचा दो उनको, खुदुल इल्म इल्म हासिल कर लो कबल इसके कि इल्म खत्म हो जाए, उठ जाए। खुदुल इल्म इल्म हासिल कर लो, सीख लो कबल इसके कि इल्म सीखने का चांस ख़त्म हो जाए। ये मतलब है खुदुल इल्म, इल्म सीख लो, रोज़े नमाज हज ज़कात शरीयत इस्लामिया किताब सुन्नत में क्या है सीख लो, कबल युकबल कबल इसके कि हाँ सीखने वाला चांस ख़त्म हो जाए, ज़ाय हो जाए। सहाबी खड़े हुए, या रसूल अल्लाह वमा ज़हाबुल इल्म, अरे इल्म कैसे ख़त्म हो जाएगा, आज नहीं तो कल हम उलमा से सीख लेंगे, इल्म कैसे ख़त्म होगा। आर फरमाए अला सुन लो इन ज़हाबल इल्म ज़हाबुल उलमा, अला इन ज़हाबल इल्म ज़हाबुल उलमा, अला इन ज़हाबल इल्म ज़हाबुल उलमा। इल्म नहीं उठेगा, उलमा उठ जाएंगे, जब उलमा नहीं रह जाएंगे, दीन सीखना भी चाहोगे तो तुमने चांद ज़ाय करे, जब तक उलमा मौजूद से उनको तुमने ज़ाय कर दिया, अब तो उलमा को अल्लाह ने उठा लिया, अब उलमा नहीं है तो इल्म कहाँ से हासिल करोगे। तो ये भी ख्याल रखना चाहिए कि उलमा मौजूद हैं तो उनसे ज़रा फ़ायदा उठा लें, ये बहुत बड़ी नेमत है, ये हमारे फ़राइद में से है। और आखिरी चीज़ अदमुल मुबालाते बिहिम, उलमा के मुतालिक बिल्कुल लापरवाही से काम लिया जाए, उनका ख्याल ना रखा जाए। अल्लाह ताला से दुआ करो इन तमाम चीज़ों से बचाए हमें, और जो हदीसें आ रही हैं उनके मुताबिक हमें अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। सबसे पहली क्या चीज़ क्या थी, उलमा का इकराम, इजलाल, उलमा की तकरीम करना, उलमा की इज्जत करना, उनके मकाम और मर्तबे का ख्याल रखना। इस सिलसिले में सबसे पहले मशहूर सहाबी जाबी बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ये रवायत करते हैं, और कौन सी रवायत, जंग उहद का। अब आप ज़रा सोचे सहाबे कराम को जो अब्दुल्लाह बिन मसूद रदी अल्लाह तआला कहते हैं कि ये सहाबे कराम कोई मामूल इंसान नहीं थे, इख्तारहुमुल्लाह लैन सोहबत नबी, और जिसे काले कपड़े पहनने वाले जिनका दिल भी काला कमबख्तों का हो गया है, उस सहाबा को जो गालियां देते हैं, सहाबा को मुर्तद कहते हैं, बेईमान खुद मुर्तद और काफिर हो चुके हैं, सहाबा को गालियाँ देते देते उनको ज़रा सोचना चाहिए मेरे भाइयों, कितनी अजीब सी बात है। जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, ये हदीस किस कितने मुश्किल वक्त में याद रखा, क्या मुश्किल वक्त, आप ज़रा बताएं, एक इंसान का बाप मैदान उहद में उसकी लाश पड़ी हो, हाथ कटे हुए हों, आंखें फोड़ दी गई हों, पेट चाक किया गया हो, सर फोड़ दिया गया हो, जिसमें कोई उदो सही सालिम ना हो इनके बाप अब्दुल्लाह का, उस मौके पर भी अल्लाह के रसूल इतने गम और परेशानी के वक्त में अल्लाह के रसूल ने जो किया सहाबे कराम ने उसको भी महफूज रखा, चूंकि आगे पहुँचा रहा था। हम और आप होते भाई हमें तो कुछ याद ही नहीं रह गई, ऐसी मुसीबत आई मुझे कुछ खबर ही नहीं, देखो सहाबा, इनके वालिद की लाश पड़ी हुई है, लेकिन सारी चीज़ों के साथ साथ
बाप का गम अफसोस की तजहीज तकवीन के साथ साथ ये भी याद रखते हैं कि आखिर अल्लाह रसूल क्या क्या कर रहे हैं। अमानत थी नबी सल्लम की, एक एक सुन्नत एक एक अमल को इन्होंने साहब इकरार अमानत समझा। अल्लाह ने हमें इसलिए मुंतखब किया कि नबी की हर चीज को याद रखें और गैरों तक पहुंचाएं। ये हमारे साहब इकराम का इखलास था और उनकी अमानतदारी थी। उनको कहा जाए मुर्तद कहा जाए गाली दी जाए काफिर कहा जाए और मुहर्रम के महीने तबर्रबाजी किया जाए, कितनी अजीब से हरकत है मेरे भाइयों। यही चार देखें कितनी अमानदारी के साथ कहते हैं, कहते अन नबी सल्लम काना जज्म उबैन रजुलैन मिन कतला उहदिन यानी फिल कब्र। जंग उहद के मौके पर चूंकि 70 के करीब सहाबा शहीद किए गए थे, सब की लाशें ऐसे पड़ी गई, 70 के करीब सहाबा शहीद कर दिए गए थे और बुरे अंदाज से काफिरों ने उनके साथ जुल्म किया था कुफार ने, और जो जिंदा थे शायद कोई सही सालिम बाकी नहीं था, खुद नबी अलैहिस्सलाम कितना मुबारक शहीद, ये दसियों जख्म तो नबी अलैहिस्सलाम को पहुंचे ही थे, कोई सही सालिम नहीं। कबर खोदना 70 कबर खोदना बहुत ही ज्यादा मुश्किल था। नंबर दो, कफनाने के कपड़े नहीं थे, कफन नहीं मुयस्सर था सबको। अब मदीना आकर के कफन का इंतजाम करना एक कारदारत, तो नबी अलैहिस्सलाम ने एक एक कबर में दो दो और एक एक कफन में यानी एक, एक एक कफन को दो बना करके दो सहाबियों को कफराते थे। इसीलिए बाद साहब कराम कहते हैं कि जब देखा खुद अमीर हमजा रदी अल्लाह तआला के बारे में कहते हैं और कहते जब दफनाए गए कफनाया गया तो पूरा कफन था ही नहीं। हम लोग लिटाने के बाद उसको सीधा करते शायद चेहरा ढांकते तो पैर खुल जाता था और पैर ढांपे तो सर खुल जाता था। आखिर में कोई इतना बड़ा कपड़ा नहीं था चलो सर पर डाल दें ताकि मिट्टी ना पड़े, तो आखिर में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया सर को ढांप दो और ये घास पड़ी घास लेकर के पैर पर डाल दो। अल्लाह अकबर। इसलिए जो सहाबे कराम बाद में जिंदा रहे कहते थे वो बड़े खुशनसीब थे हमारे वो भाई, जितनी नेकियां की थी सब दुनिया आखिरत के लिए चले गए और हम लोग जिंदा है तो इतनी नेमतें इस्तेमाल करें, डर लगता कहीं ऐसा ना हो हमारी बहुत सारी नेकियों को बदला अल्लाह ताला हमारे इन अपनी नेमतों के शक्ल में दे दिया हो। इतनी मुश्किलात थी। तो कहते नबी अलैहिस्सलाम दो दो सहाबा को एक कब्र में दफनाते थे, लेकिन दफनाने की बारी आती कपड़ा कफराया गया, जब कब्र में लिटाने की बारी आती तो आप फरमत अय्युहुमा अक्सरु अख़्ज़ा लिल्कुरान, ठहरे ठहरो इन दोनों में कुरान किनको ज्यादा याद था। अल्लाहु अकबर, दोनों है ना, इन दोनों में कुरान किसको ज्यादा याद था। अब लोग कहते कि या रसूल ये जो है इसको कुरान ज्यादा याद था, तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाते अच्छा कुरान इसको ज्यादा याद था तो पहले कब्र में इसको लिटाओ। बाप क्या चल रहा था, इकरामुल उलमा। नबी अलैहिस्सलाम ने वहां भी इल्म का लिहाज रखा, इकरामुल उलमा। कुरान जिसको ज्यादा याद था आप फरमाते पहले इसको कब्र में लेटाओ फिर उसके बाद दूसरे को लेटाना। यह हदीस इस बात की दलील है कि नबी अलैहिस्सलाम लहद में पहले उस सहाबी को उतारते जिसको कुरान ज्यादा याद था। इसका मतलब यह है कि नबी अलैहिस्सलाम आलिम कुरान आलिम को गैर आलिम पर तरजीह
दे रहे थे अफजलियत की बिना पर। क्यों? दीनी एतबार से अल्लाह ने इसका मकाम ऊंचा रखा है, तुम इसको पहले करेंगे। सुना होगा, इससे पहले मैंने बताया था कि जब ताइफ का वफद आया मुसलमान होने के लिए, तो चूंकि मुगीरा इब्न शोबा रदी अल्लाह ताला अनहो के वो कबीले के थे, तीसरे नबी रहसल ने फरमाया कि या रसला हमने सुना हमारे कबीले ताइफ के लोग आ रहे हैं आपके से मिलने के लिए और आपसे तबादले ख्याल करेंगे दीन से के बारे में, अब समझ में आएगा तो मुसलमान होंगे, नहीं समझ में आए तो वापस काफिर रहेंगे, वापस जाएंगे। तो अल्लाह सुरफ में आने वाले हैं, कहने के या रसोल्ला फिर ऐसा करो, मेरी कौम के लोग हैं ऐसा करें हम सबको जब तक रहेंगे सबके खाने पीने का इंतजाम मैं करूंगा क्योंकि हमारे कौम कबीले के लोग हैं। अल्लाह सुन फरमाए ठीक है कोई हर्ज नहीं, लेकिन अंदिल हम है सोया समाउन कुरान, ठीक है तुम्हारे कौम कबीले के लोग हैं उनको तुम ठहराओ ज़ियाफ़त करो, लेकिन उनके रहने का इंतजाम ऐसी जगह करना जहां रह के बराबर कुरान सुने हो। तो कहेंगे अच्छा ठीक है। तो मस्जिद नबवी के सामने ऐसे ही जो मैदान था उस जमाने में, उसी मैदान में उन्होंने खेमा वगैरह लगा करके अपने साथियों को अपने कबीले के लोगों को ठहरा दिया। कबीले के लोग जब ठहर गए तो अब कई काम थे। नंबर एक, जो सवारियां थी ऊंट वगैरह उनको चराना। नंबर दो, उनको पानी पिलाना। नंबर तीन, सामान की निगरानी करना। तो उसमें सबसे कम उम्र के उस्मान रदी अल्लाह तआला अन्हु थे, उस्मान सख्फी। लोगों ने कहा ये क्या छोटा सा बच्चा, ये अभी कम उम्र, इस क्या जरूरत है दीन सीखने की, ये क्या सीखेगा, इसको जिम्मेदारी दे दो सबका सामान देखें रखवाली करें, ऊँट चराएगा पानी पिलाएगा इसका काम है, हम लोग दीन सीखेंगे। अब पूरे वफद वालों ने कहा ये काम ये करेगा, तो खामोश क्या करते बेचारे, इनकार कैसे करते। अब सब लोग आ जाते और वो बेचारे उस्मान सख्फी रदी अल्लाह तआला अन्हु बैठ करके जानवर चराते पानी पिलाते खिदमत करते सामान की निगरानी करते। और जब जुहर की नमाज पढ़ करके सारे लोग फारिग हो जाते खेमे में आते और खाना खा करके जब लेट जाते तो चुपके से चले जाते। अब ये सोचते अच्छा है सो जाइए, और सोने के पहले पहले वापस आ जाना है मस्जिद नबवी में जाते। जो मस्जिद नबवी मिल गया साहब उससे दीन सीख लिया, अबू बकर के पास चले गए, किसी के पास चले गए, चूंकि डर भी लगा है कि किसी को पता ना चले। और जब उठने का वक्त होता तो भाग करके चले जाते, कुरान भी याद कर लेते दीन भी सीख लेते। इस तरह से जब तक काफिले वाले रहे सीखते रहे। जिस दिन वापस जाना था बड़े तवील दास्तान है, बड़े मुबाइसे हुए, लेकिन उधर में नहीं जाना है, सिर्फ इनका किरदार क्या तो बताना चाहता हूं। नबी अलैहिस्सलाम के पास जब अलविदाई मुलाकात के लिए सब लोग आए तो अल्लाह रसूल फरमाया भाई तुम में सबसे ज्यादा कुरान किसको याद है। अब सुनाना शुरू किया तो उसका तो नंबर ही नहीं लगे क्यों, बेचारा तो ऊँट चराया करता था, सबसे कम उम्र का उस्मान सख्फी ऊँट चराया करते थे, वो बेचारा कहाँ से, लेकिन उछलते थे कोई कुरान पढ़े और कहीं अटक जाए तो बोल देंगे। सबसे आखिर में बारी आई, हाँ तुम बहुत उछल रहे तो तुम बताओ तुमको कितना याद है। तो उन्होंने सुनाना शुरू किया तो पता चला पूरे काफिले वालों में सबसे ज्यादा कुरान किसने याद किया है, उस्मान ने। अब भाई कैसे याद किए, कैसे याद किए, तब इन्होंने बताया जब तुम लोग सो जाते थे तो मैं आकर के साहब मस्जिद में जो मिल जाते या घर में जा करके मैं घंटे दो घंटे तीन घंटे जो बचता था हम दीन सीखते थे कुरान याद करते थे, इसे हमें ज्यादा याद है। नबी अलैहिस्सलाम इतना खुश हो गए, सरदार भी था नायब वजीर भी था वजीर दाखिला सब थे,
بڑے بڑے چغادری لوگ, بڑے بڑے نامی گرامی, لیکن جب آئی امامت کرنے کی, آن فرمایا اذهب وقت دے بہم, چونکہ سب سے زیادہ قرآن تم کو یاد ہے اس لیے تم کو پوری قوم کا امام مقرر کرتے ہیں. دیکھیں ہمیشہ قرآن والوں کی عزت, علم والوں کی عزت, ایک اکرام. واتخذ مؤذنا لا ياخذ في اذانه اجرا, جاؤ امامت تو تم کرو گے اور ایک مؤذن بغیر تنخواہ کے رکھ لینا تاکہ وہ اذان دے. اللہ اکبر. آپ ذرا سوچے سب سے کم عمر ہے لیکن علم نے سب سے اوپر کر دیا. ارفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات. تو ہمیشہ اہل علم کا اکرام ہونا چاہیے. اگلی حدیث بڑی مشہور ہے, حدیث ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بسند صحیح منقول ہے, ابو داود اور مسند احمد بن حنبل وغیرہ کے اندر بھی موجود ہے. آپ نے ارشاد فرمایا ان من اجلال اللہ اکرام ذی الشیبۃ المسلم وحامل القرآن غیر الغالف ولا جافی عنہ وإكرام ذي السلطان المقسط او كما قال عليه الصلاة والسلام. آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو ان من اجلال اللہ اکرام ذی الشیبۃ المسلم, آپ نے ارشاد فرمایا لوگو اپنے بوڑھے مسلمانوں کی عزت کرنا اپنے بڑوں کی. اکرام ذی الشیبۃ المسلم, اپنے بوڑھے مسلمانوں کی اکرام کرنا اور بوڑھے مسلمان کا احترام اور عزت کرنا, ان کی عزت کو اللہ نے اپنی عزت قرار دے دیا ہے. کیا مطلب ہے؟ جو انسان اپنے بڑے مسلمان معمر بوڑھے مسلمانوں کی عزت نہیں کرتا, اللہ تعالیٰ کی عزت مکمل نہیں ہوتی. کیوں؟ بہت ہی بدترین انسان ہے جو مسلمانوں بڑے اپنے سے بڑے والے مسلمان خصوصاً بوڑھوں کی عزت نہیں کر رہا ہے, اللہ نے اس کی عزت اپنی عزت قرار دی. اکرام ذی الشیبۃ المسلم. دعا کرو, کیا خیال ہے آپ لوگوں کا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوئے آئینے کے سامنے, دو چار بال نظر آئے سفید, دو چار بال نظر آئے کیسے سفید, یا ربی ما هذا اللہ, کیا ہو گیا؟ سویا تو ابراہیم خلیل اللہ نے, کوئی بیماری لگ گئی. پوچھتے اللہ یہ کیا ہوا؟ سویا تھا بالکل, بار ہمارے کالے, اچانک اٹھا تو سفید ہی بال سفید. اللہ نے فرمایا هذا بیکار ابراہیم, یہ تو بیکار ہے, عزت کی چیز ہے. اچھا یہ بھی بیکار ہے, تو اللہ اللہم زدنی بکر, اللہ سارے بال سفید کر لے تاکہ اور عزت بڑھ جائے. اور ہم کیا کریں گے, روزانہ چھیل دیں گے تاکہ پتہ ہی نہ چلے. ارے یار, تو عزت کون کرے گا؟ عزت کون کرے گا؟ کیا پڑی ہے جو تو اللہ کی گستاخی کرے گا, تیری عزت کون کرے گا؟ عزت لائق بنو. اکرام ذی الشیبۃ المسلم, بوڑھے شیبہ مسلمان کی عزت کرنا. کیوں؟ اگر ایک دیندار مسلمان ہے, دیندار مسلمان ہے, ایک شخص آپ سے 40 سال بڑا ہے, بوڑھا ہوگا 40 سال, اگر کچھ نہیں سب چھوڑ دو تو 40 سال زیادہ اس نے رب کی نماز پڑھی ہے نیکیاں. سوچو کس کی عزت کر رہے ہو؟ وہ مسلمان جو 40 سال تم سے زیادہ اللہ کی عبادت کیا, تم سے زیادہ روزہ اس نے رکھا ہے, تم سے زیادہ صدقہ اس نے کیا ہے, اس کی عزت نہیں کریں گے؟ میرے بھائی, لیس منا من لم یرحم صغیرنا ولم یؤخر کبیرنا. اکرام ذی الشیبۃ المسلم, اللہم زدنی وقارا. اللہ اکبر.
और बाद अल्लाह से इरशाद फरमाया एक बाल सफ़ेद होते हैं तो अल्लाह ताला उसको 10 नेकी देता है, दो बाल सफ़ेद होते हैं 10 नेकी और दे देता है। अल्लाह अकबर। चलो नंबर दो, वहामिल कुरान, किताब सुन्नत का हामिल यानी आलिम। बाप क्या चल रहा था? इकराम, इकरामुल उलमा। इन्ना मिन व इकराम वहामिल कुरान, और आलिम का एहतराम, आलिम का इकराम, आलिम की इज्जत, उनसे मोहब्बत, बशर्ते कि आलिम दो बुराइयों से अपने आप को बचाए, वो भी अच्छी तरह से याद रखे। गैर अल गाली, न तो कमबख्त बिदती हो, न तो क्या हो, तरह तरह की बिदतें, जैसे भी पाकिस्तान में नहीं बता सकता, हिंदुस्तान में भी एक नारा लग रहा था, मैं दो चार दिन पहले वहां था, साउथ इंडिया में, देख क्या जलसा है, इलाद मिला जुलूस निकला है किसका, ईद मिलाद का, नमाज नहीं, रोजा नहीं, हज नहीं, लेकिन जुलूस में ओ माशाल्लाह, और कमाल ही है, एक जगह बांसुरी बज रही थी अबू दाऊद की, तो अल्लाह ने कान बंद कर दिया, कान बंद कर लिया ताकि गाने की आवाज ना आ सके, और आज तो माशाल्लाह क्या डिजिट, क्या वो क्या होता है, हाँ? ए नबी की मोहब्बत, हया और शर्म भी मर गई, जिस चीज को नबी इतना बुरा समझते थे कान में उंगली डाल लें, सुन अबी दाऊद की रवायत के मुताबिक, और उसी नबी का नाम लेकर के बाजे बजवाओ गाने, कल तो रक्कासाएं भी आएंगे नाचे, लड़के तो नाच ही रहे हैं यार, लड़के तो नाच ही रहे हैं, ये भी नाच गाना कोई नबी की मोहब्बत है, और नारे क्या, वह भी आतंकवादी, सबसे बड़े अब आतंकवाद तुम, क्यों, तुमने अल्लाह से जंग छोड़ी छेड़ी, नबी की सुन्नत को तो तुमने मुखालफत किया, सबसे बड़ा आतंकवाद वो है जो अल्लाह का बागी हो, रसूल का बागी हो, ईमान का बागी हो, सुन्नत का बागी हो, इतना बड़ा आतंकवाद, आतंकवाद हिंदी में कहते हो दहशतगर्द, ये नारा लगा रहे थे। मेरे भाइयों ये शर्त है, उस आलिम की इज्जत करो, वहां मिलिल कुरान, उस आलिम की इज्जत करो, और आलिम की इज्जत अल्लाह की इज्जत समझी गई है, जब तक आलिम की इज्जत नहीं होगी करेंगे अल्लाह की भी इज्जत मुकम्मल नहीं होती। लेकिन शर्त क्या, गैर अल गाली, बशर्ते कि बिदती ना हो, बिदतें ईजाद करने वाला, बिदतें को दावत देने वाला ना हो, क्यों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बिदतियों पर लानत, फलानतुल्लाह अलल काज़िबीन, समझ गए ना, और कुल्लु बिदतिन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। नंबर दो, वलल जाफी अन हो, और बद अमल ना हो, अल्लाह ने इल्म दिया लेकिन अपने इल्म से फायदा ना उठाया, बद अमल है, जाफी दूर, ना बिदतें ईजाद करने वाला हो, और ना तो क्या होना चाहिए, बद अमल हो। अगर कोई इंसान अल्लाह ने फजल करम किया और उसको इल्म दिया लेकिन अपने इल्म से अगर अमल से दूर है और इल्म से अपने इल्म के मुताबिक अमल नहीं करता, शरीयत के पाबंदी नहीं करता, तो अल्लाह ने मसरुल्लज़ीन हुम्मिलु तौरात थुम्मा लम यहमिलूहा, अल्लाह ने फरमाया कुरान पाक में इसकी मिसाल गधे की मिसाल है, और सूरह आराफ की रात फमसलहू कमसलिल कल्ब, एक कुत्ते की मिसाल है, अल्लाहु अकबर, सबसे बदतरीन मिसाल, फमसलहू कमसलिल कल्ब, जिसको अल्लाह ने कुरान का इल्म दिया, हदीस का इल्म दिया, फिर वो आवारा निकल जाए, कुरान और हदीस अमल ना करे, बदअमल हो जाए, कितनी बड़ी नेमत को ठुकराया, अल्लाह ने नबी का वारिस बनाना चाहा था लेकिन वो शैतान का एजेंट बन गया। फरमाया सूरह आराफ की आयत फमसलहु कमसलिल कल्ब, इसकी मिसाल कुत्ते की है। तो मेरे भाइयों, इसलिए उलमा का, उलमाए रब्बानी, उलमाए हक जो हैं, है आलिम बअमल, इनकी इज्जत को अल्लाह ताला की इज्जत शुमार की जाएगी। नंबर तीन, व इकरामुद्दीन सुल्तानिल मुक्सिद,
अदल इंसाफ के साथ हुकूमत करने वाला बादशाह। दुआ करो अल्लाह ताला ऐसे बादशाहों को अल्लाह ताला पैदा करे, और अगर इस वक्त हैं जो अल्लाह ताला उनके अपने अमान में रखे। ये तीन किस्म के लोग हैं जिनकी इज्जत वाजिब है, अल्लाह की इज्जत का हिस्सा है। उनमें पहला इंसान कौन है? दूसरा इंसान हामिल उलमा। आखिरी हदीस बड़ी मशहूर है, अलबरकतुमा अकाबिरकुम। ए लोगों, बरकतें सारी तो तुम्हारे बड़ों के अंदर हैं। कहाँ हैं? अलबरकत दीन दुनिया की बरकतें अल्लाह ने तुम्हारे बड़ों के अंदर रखा है। इस बाब में नकल करके इमाम मुंजरी अकाबिर से मुराद क्या ले रहे हैं? उलमा। क्या मतलब? सारी बरकतें तो अल्लाह ने तुम्हें उलमा से जुड़े रहने और उलमा की मजलिसों में शामिल होने के अंदर रखा है। दुआ करो अल्लाह ताला हमें बरकतें हासिल करने वाला बनाए, और अगर हमने बरकतें हासिल न की तो बड़ी महरूमी होगी मेरे भाई। बड़ी बरकतें हैं, यही क्या कम है? हफ्फतहुमुल मलाइका, हफ्फतहुमुल मलाइका, रहमत के फरिश्ते चारों तरफ से उनको घेर लेते हैं। गशियतहुमुर रहमा, अल्लाह ताला की रहमतें उन पर छा जाती हैं। वज़ारा कारहुमुल्लाहु फ़ीमन इंदा, अल्लाह खुश होकर के फ़ख्र करते हैं, उनका जिक्र करते हैं आसमान में फरिश्तों के सामने। देखो ये मेरे बंदे हैं। अल्लाह ताला से दुआ करो अल्लाह हम सबको उलमाए हक की तौकीर ताज़ीम और उनका हक अदा करने की तौफीक नसीब फरमाए। और ये याद रखिएगा, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, आगे हदीस आएगी, मन लैस मिन्ना मन लम यहरम सगीरना वलम युअक्किर कबीरना वलम यारिफ हक आलिमिना। जब तक मेरे उलमा का मकाम न पहुँचाने तब तक वो हम में से नहीं हो सकता। तो क्या मतलब है? उलमा के मकाम को भी हुकूकुल उलमा ये भी समझना हमारे लिए ज़रूरी है। बाकी इंशाअल्लाह अगले हफ्ते अकूल कौली हादा व अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्ली ज़म्बिन वअतूबु इलैह।